तो स्वागने आपको second part में कि आपकेसे अपने आइफोन से beautiful startral photos click and edit कर सकते हैं पहली वीडियो में मैंने आपको बताया कि कैसे आपको आइफोन से startral photos को click कर सकते हैं जिस video को आप आप लगे top eyes side पे जाकर click करके देख सकते हैं एहने इस वीडिव में आपको पताहूँ कि उन क्लिक करेंगी इस फोटोस को आप कैसी ब्यूर्फू सार्टरील टाइमलेफ सिब्सक्रिया कर सकते हैं देश्ठोस को आसे लिए आपको आपको सारी इसद्रिक करी पोटोस को अंदर को देवा आप photos को import करने का option जहांसे आप सारी click करी गई photos star trail की photos को import कर सकते हैं इस app के अंदर फिर साथ में दिखता है आपको stacking option जिसके अंदर आपको दिखते हैं अलग-अलग options सबसे पहले आता है stacking order जहांसे आप अपनी time-lapse या photos को reverse कर सकते हैं next आता है trail style जहांसे आप full select करेंगे तो आपको simple stack trail photos मिलेंगी and shooting star से आपको falling star photos देखने को मिल जाएंगी resolution को आप extreme high रख सकते हैं and warp mode आपको fake zoom burst effect देगा जिसके लिए आपको extra adobe photoshop की help चाहिए होगी अपनी normal photos के साथ इस fake zoom burst effect को merge करने के लिए आप सबसे last में है video को option तो अगर आप इसको off से change करके stack सिलेक करोगे तो आपको वो same photos वाले effect video format में देखने को मिलेंगे I found कि ये shooting star effect के साथ आपको amazing reels दे सकता है last में सारी settings को select कर लेने के बाद आप export वाले option पे click कर सकते हैं अब अगर आपने photo stacking option रखे हैं तो आप JPG या TIFF में अपनी file को save कर सकते हैं और अगर आपने video option turn on किया है तो आप .MOV format में अपनी timeless video को export कर सकते हैं तो इतने असान तरीके से आप अपने iPhone की मदद से beautiful satrail photos की timeless video या photos create कर सकते हैं with the help of your iPhone app तो ऐसी और amazing iPhone, Android या camera related videos के लिए आप मेरे चैनल को subscribe कर सकते हैं या फिर आपने को Instagram पे फालो कर सकते हैं जा पर मैं tips and tricks वाली रीज को भी upload करता हूँ I will see you in the next video till then keep learning, keep shooting, keep sharing and peace